सारे का स्वागत है। आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मैं आज अलग चीज की अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ, जिस चीज की अब तक किसी वीडियो में नहीं की। तो चलो देखते हैं अगला जो पार्ट में हम इसको निकालेंगे। ये है, आपको दिख नहीं रहा है ना? अब देखिए क्या है। अब यहाँ पे पढ़ सकते हैं क्या है। नाउ DOMINO डोमिनो 100 पीस वाला है। अब हम इसको खोल के देखेंगे हम इसको कैसे खोल सकते हैं। इसमें अलग अलग कलर, तो फाइनली आप यहाँ पे देख सकते हैं। पास से देखना चाहते हैं, ये देखिए कितने कलर से पूरे कलर दिखे आपको। ये पूरे सारे इसी में हो जाएगा। तो चलो इसको खोलते हैं अब। और नहीं करेंगे हम इंतजार। चलो ये सारे मेरे पास एक टोकरी है जिसमें निकाल लेते सारे। इतने जैसे तो मैंने कभी नहीं जीते। ये देखो चिपके हुए हैं कुछ 4-5 कलर के। तो ये देखिए, तो गाइस देखो कितने सारे हैं। तो गैस ये है रेड कलर। एक इस टोकरी में निकाल के देखो आपको। ये ब्लू और फिर पर्पल हमारा ये लाइट ग्रीन दोनों एक साथ है। ये व्हाइट, ये येलो, वो ऑरेंज ये है। ये ऑरेंज मुझे दिखा नहीं था। तो ये है और ब्लैक भी मैं तो भूल गया तो क्या मैंने बता दिया। ये सारे 6-7 कलर है इसमें, मुझे भी नहीं पता था। भी है एक पिंक, एक कलर एक। तो चलो इसको लगाते के दिखते हैं। चलो इसको बनाते हैं कुछ अलग। देखो मैंने अभी सर्कल शेप बना लिया है, तो इसको भी गिराता हूँ, तो ध्यान से देखिएगा। मजा आया? मजा आया क्या? आपको मजा आया? तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए क्या। बाय। मैं ऐसे वीडियो और बनाऊंगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय, सी यू।